हेलो गाइस, आज इस छोटे से ब्लॉग में आपका स्वागत है। और मुझे आशा है कि ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। और देखो गांव का सुबह का नज़ारा। और चैनल को लाइक कमेंट शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और देखो सुबह भी बरसात का मौसम है, तो गाँव का मौसम। और बताना कि कमेंट करके ये ब्लॉग आपको कैसे लगा। और मतलब कि देखो गाँव का नज़ारा सुबह सुबह का कितना अच्छा है, कितना देखने लायक है। थैंक यू ब्लॉग को देखने के लिए, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।